बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल ऑलराउंडर इमरान। आज आपके लिए मैं ओके कंपनी का पावर प्लग लेके आया हूँ। 40 एम्पेयर लोड मास्टर है जी। ये लोड बहुत ज़्यादा उठाता है, इसलिए इसको लोड मास्टर का नाम दिया गया है। ये देखें जी, बैक लाइट के ऊपर प्लेट लगाई गई है और इसके अंदर ब्रास की जो अंदर मटेरियल है ब्रास का लगाया है और बैक साइड पे ये पोर्सलिन दी है। इसके हैवी ड्यूटी टर्मिनल लगे हुए हैं। इसमें भारी से भारी तार भी अल्हम्दुलिल्लाह लग जाती है। स्क्रू भी भारी लगाए हैं। ये देखें, ब्लैक कलर की पोर्सलिन दी गई है जो बहुत ही उम्दा क्वालिटी की है। ये देखें, आपको तो मालूम ही है एसी के प्राइस जो हैं बहुत ही ज़्यादा हैं। 1.5 टन का भी 2 लाख के करीब है और जो 2 टन का है वो 3 लाख के करीब है रेट उसका। तो आपको चाहिए कि एसी के लिए हमेशा अच्छी क्वालिटी का ही एसी इस्तेमाल करें। अच्छी क्वालिटी का पावर प्लग इस्तेमाल करें और वो भी ओके कंपनी का जो सबसे अच्छा है। हमेशा आप दुकानदार से ओके का नाम लेकर पावर प्लग तलब करें। हमने भी अपने ज़ाती इस्तेमाल में यही लगाया हुआ है, घर में भी और शॉप पे भी। तो आपको चाहिए हो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। मैं आपको फ़ोन नंबर बता देता हूँ, 033054184225। ठीक है जी, आपको मैंने नंबर बता दिया। अगर आपको चाहिए हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये होलसेल प्राइस बताएं आपको। दुकानदार हजरात जो हैं वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। अभी तक जो नए भाई मेरे चैनल पे हैं, प्लीज़ वो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, साथ लगे बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। शुक्रिया। अब अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह पाक आपको दोनों जहां की खुशियाँ दे। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।